क्या आपने कभी सोचा है हमारी उंगलियों को यूं मोड़ने पर इसमें से पटपट की आवाज क्यों आती है? दरअसल हमारी उंगलियों के ज्वाइंट के बीच में एक लिक्विड होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। इसका काम हमारे उंगलियों के बीच के मूवमेंट को स्मूथ बना के रखना है और हड्डियों को आपस में टकराने से रोकना है। अब देखो होता क्या है, जब हम कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं जिसके कारण उस लिक्विड में एयर बबल बन जाते हैं और जब हम अपनी उंगलियों को यूं मोड़ते हैं तो बबल फूटता है और आवाज आती है। कुछ लोगों का मानना है कि हड्डियों को चटकाने से हड्डियां कमजोर हो सकती है, अर्थराइटिस हो सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आप जितना चाहो उतना चटका सकते हो।